अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय फर्स्ट वीडियो। तो गाइज मेरा नाम है नबील। मेरा नाम है हमजा। तो गाइज आप देख रहे हैं बिल्लू बिल्लू यूट्यूब चैनल। चैनल। तो गाइज इस वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख के आपको अंदाजा हो ही गया होगा कि आज हम एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं। तो गाइज ये बेसिकली कोर i7 7 जनरेशन की बिल्ड है। तो गाइज ज़्यादा बातें नहीं करते, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं हम अपने केस की। तो गाइस ये डबल ए टाइगर का क्रैकर केस है, ये इसका मॉडल है। इसके फ्रंट के ऊपर 3 फैन लगते हैं और 2 फैन टॉप के ऊपर और 1 फैन पीछे लगता है। ओके, ठीक है। और उसके बाद हम आते हैं अपने बोर्ड की तरफ। और गाइस ये मैंने न्यू में बाय किया। मैं साथ साथ आपको ये भी अपडेट करता जाऊंगा कि क्या मैंने न्यू में बाय किया और क्या यूज़ में। तो गाइस ये मैंने यूज़ में बाय किया है ASUS मैक्सिमस 9 हीरो मदरबोर्ड। ये प्रीमियम सीरीज़ का मदरबोर्ड है ASUS की, आपको तो पता ही होगा। रोग सीरीज़ प्रीमियम होती है। और साथ मैंने इसके ये डबल ए टाइगर के 333 फ़ैन इस्तेमाल किए हैं। ये 6 फ़ैन है, ठीक है। और एक हमने SSD यूज़ की है 120 GB। ओके। और जो हमारा मेन कंपोनेंट है, जो कंप्यूटर का दिल जिसे कहते हैं, वो प्रोसेसर हमने इस्तेमाल किया है कोर i7 7700K का। ठीक है। K सीरीज़ का प्रोसेसर है, ओवरक्लॉक भी हो जाता है। K सीरीज़ ओवरक्लॉक होती है। और उसके बाद हम आते हैं अपने GPU की तरफ। जो हमने इसमें अपना GPU यूज़ किया है वो है RTX 3060 MSI का। ये मैंने न्यू में बाय किया है। और इसके बाद ये जो कूलर है ये हमने यूज़ में बाय किया है और रैम यूज़ में है। और ये एनटेक की पावर सप्लाई है 650 वाट की, ये हमने यूज़ में बाय की है। तो गाइस ये सारे कंपोनेंट मैंने आपको बता दिए जो मैंने यूज़ में बाय किए हैं और जो न्यू है। तो गाइस वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि इस पूरी बिल्ड के ऊपर कितनी कॉस्ट आई हमारी। ठीक है, तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और इसे बिल्ड करते हैं। हाँ तो गाइस फैंस वगैरह हमने इसके अंदर लगा दिए हैं। अब बारी आती है हमारे मदरबोर्ड की। तो अब हम अपना मदरबोर्ड और प्रोसेसर इसके अंदर फिक्स करते हैं।
हाँ तो भाई फाइनली इसके अंदर हमने मदरबोर्ड जो है बिछा दिया है, मेरा मतलब लेटा दिया है, नहीं सॉरी, मुझे याद है सब, मैं याद करके आया हूँ, एक सेकेंड। हाँ, लगा दिया है यानी इंस्टॉल कर दिया है, फिक्स कर दिया है। तो गाइस अब आ जाते हैं, अब इसके पेच वगैरह लगाते हैं और इसके कनेक्शंस वगैरह करते हैं। तो गाइस पीसी हमारा लगभग तैयार है, बस इसके अंदर अब कमी जिस चीज़ की आ रही है वो है इसका मेन सबसे महंगा और प्रीमियम ग्राफिक कार्ड, जो कि ये है RTX 3060। RTX 3060 जो सबसे अच्छी लुक। ये क्या है बिल्लू भाई, ये क्या है भाई? आपको नजर नहीं आ रहा? कार्ड है RTX 30। ये क्या है? ये कार्ड है क्या ये? ओ भाई पकड़ साले को। हाँ तो गाइज अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको इसकी फाइनल लुक दिखाते हैं कि इसकी फाइनल लुक किस तरह की है। अच्छा जी, ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बॉक्स को करते हैं साइड पे। और गाइज ये आ गया इसका बिल जहाँ से मैंने बाय किया है। मैंने बेसिकली ये गेम एंड गीक से बाय किया है, गुलबर्ग में इनकी शॉप है, तो जिसने लेना हो वो इनसे रब्ता कर सकते हैं। बेसिक मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि मैंने कितने का लिया है। बाकी पूरी बिल्ड की कॉस्ट मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊँगा कि पूरी कॉस्ट कितनी हुई है, कितनी आई है मेरी। तो गाइज़ ये आप देख सकते हैं, मैं अपना फ़ोन नंबर बस थोड़ा हाइड कर रहा हूँ और ये आप अगर मेरा कैमरा मैन जूम करके दिखाए तो ये आप प्राइस देख सकते हैं। 1,27,000 की इसकी प्राइस है, ये आप देख सकते हैं 1,27,000। और ये मेरा नाम लिखा हुआ है, नबील नईम, मोहम्मद नबील। फाइनली अभी इस कार्ड को भी हम पीसी में फिक्स करते हैं और उसके बाद रह जाएंगी कंप्यूटर की सारी जो केबल मैनेजमेंट है वो सारी पीछे रह जाएगी। उसके बाद हम वो करेंगे और आपको फाइनल लुक दिखाएंगे इसको ऑन करके और इसका डिस्प्ले भी लेंगे। हाँ तो भाई इसकी सारी तारें जो हैं मैंने अच्छी तरीके से टाई वगैरह करके मैनेज कर दी हैं, ये आप देख सकते हो। सारी तारें इसकी जो हैं एक मैंने बैक साइड पे अच्छी तरीके से मैनेज कर ली हैं और उनको सेट कर दिया है। और अब अंदर से जो फाइनल लुक है हमारे पीसी की बिल्ड की वो ये लुक है। सारी तारों का झंझट ख़त्म गाइस। तो अब इसको ऑन करके और इसका डिस्प्ले लेकर ट्राई करते हैं। हाँ तो भाई फाइनली हमारा पीसी हो गया बिल्ड। अब बारी आती है इसकी टेस्टिंग की। तो टेस्टिंग करने से पहले मैं इसकी शीशों के ऊपर से ये जो रैप चढ़ा हुआ है मैं ये उतार लेता हूँ और उसके बाद मैं इसको ऑन करूँगा। हाँ तो गाइस ये आ गई है इसकी बायोस और ये आप इसकी सेटिंग सारे देख सकते हो। इसका जो फाइनल टेम्परेचर आप देख सकते हो। वैसे आज गर्मी भी ज़्यादा है और मेरे रूम का टेम्परेचर ज़्यादा है। 40 बेस का प्रोसेसर का टेम्परेचर आया है और वोल्टेज वगैरह आप चेक कर सकते हो। बाकी फैंस की स्पीड सारा कुछ यहाँ पे ये बताएगा हमें। तो भाई अब बात करते हैं मेरी इस पीसी पर कितनी कॉस्ट आई है, जिसमें मेरी केसिंग और फैन इंक्लूड है और मेरा मदरबोर्ड प्रोसेसर इंक्लूड है, रैम इंक्लूड है, कूलर इंक्लूड है, जैसे आपने वीडियो में देखा। ठीक है। और स्टार्टिंग में मैं गाइस इसमें 1 TB की हार्ड डिस्क रखना भूल गया था, तो इसमें 1 TB की हार्ड भी इंक्लूड है। और इसके ऊपर जो मेरी कॉस्ट आई है वो आई है 2,11,000 रुपीज़।
हाँ तो भाई ये थी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे अच्छे कमेंट करें। और इस चैनल पे आपको अच्छे व्लॉग्स मिलेंगे, गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे। तो गाइस मिलते हैं फिर किसी अच्छी वीडियोस में, किसी अच्छे व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।